सभी को नमस्कार। सर्वप्रथम होली की शुभकामनाएं। मैं संगीता गुलाटी आज होली के पावन अवसर पर सभी को दिल से हार्दिक बधाई देती हूँ। होली से एक दिन पहले होलिका दहन किया जाता है। होलिका दहन क्यों किया जाता है? वैसे तो ये सबको मालूम है, लेकिन मैं संक्षेप में कुछ बताना चाहूंगी। बहुत साल पहले हिरण्यकश्यप नाम का एक दुराचारी अत्याचारी राजा हुआ करता था, जो अपनी प्रजा को अपनी पूजा करने पर मजबूर करता था। उसका खुद का बेटा प्रहलाद, जो कि ब्रह्मा जी का भक्त था, वो इस बात को मानने से इनकार करता था। वो अपने पिताजी से कहता था कि ईश्वर ईश्वर होता है, राजा राजा होता है, और उसकी ब्रह्मा जी में विश्वास असीम था। हिरण्यकश्यप की बहन होलिका को एक वरदान मिला हुआ था कि वह अगर अग्नि में बैठेगी तो अग्नि में वह जलेगी नहीं। उसे यह वरदान मिला हुआ था। तो राजा हिरण्यकश्यप ने सोचा कि अगर मैं होलिका अपनी बहन होलिका को अग्नि में बैठा दूंगा और प्रहलाद अपने पुत्र को उसकी गोद में बिठा दूंगा, तो उसके पुत्र का अंत हो जाएगा, वह जल जाएगा और उसकी बहन होलिका को कुछ नहीं होगा। होलिका ने बहुत बड़ी भूल की। उसने अपने भाई की बात मान ली। वो अग्नि में प्रहलाद को लेकर बैठ गई। होलिका स्वयं तो जल गई, प्रहलाद का बाल भी बांका नहीं हुआ। इस छोटी सी कहानी से ये साबित होता है कि ईश्वर में भक्ति और विश्वास हमें कभी नहीं छोड़ना चाहिए, और सच्चाई की हमेशा जीत होती है, बुराई का हमेशा अंत होता है। इस कहानी के साथ, इस कथा के साथ सबसे पहले होली दहन, आज जो होली दहन का त्योहार है, उसके साथ आपको एक छोटा सा गीत सुनाना चाहती हूँ, और उसके बाद मैं आपको एक कविता सुनाना चाहूंगी। तो होलिका दहन पर एक छोटा सा गीत प्रस्तुत है। सच्चाई ने जीत थी पाई, सच्चाई ने जीत थी पाई, विष्णु की भक्ति थी छाई। प्रहलाद पर विष्णु की भक्ति छाई थी। विष्णु की भक्ति थी छाई, सच्चाई ने जीत थी पाई। होलिका जब अग्नि में प्रहलाद को गोद बिठाए, होलिका बैठी अग्नि प्रहलाद को गोद बिठाए, स्वयं जल कर राख बनी, स्वयं जल कर राख बनी। प्रहलाद ने विजय थी पाई, सच्चाई ने जीत थी पाई। रंगों का है त्योहार, खुशियों की लाए फुहार, रंगों का है ये त्योहार, खुशियों की, रंगों का है ये त्योहार, खुशियों की लाए फुहार। शत्रुता भूल चलो, शत्रुता भूल चलो, गले मिलने की घड़ी है आई, सच्चाई ने जीत थी पाई, सच्चाई ने जीत थी पाई। नाचो चाहे धूम मचाओ, नाचो चाहे ढोल
ढोल बजाओ, नाचो चाहे धूम मचाओ, बुरे कर्मों से स्वयं को बचाओ, गुलाल के रंग में रंगो, गुलाल के रंग में रंगो, प्रेम फैलाने की घड़ी है आई, सच्चाई ने जीत थी पाई, सच्चाई ने जीत थी पाई। मेरा गीत यहीं खत्म होता है। अब मैं आपको होली के ऊपर एक कविता सुनाना चाहूंगी। होली उत्सव के रंग अनेक, होली उत्सव के रंग अनेक, खत्म हुआ अब नफरतों का खेल, आई होली आई, आई होली आई, सबने मिलकर होलिका जलाई, हिरण्यकश्यप की बहन ने भाई की जिद में अपनी जान गंवाई, प्रहलाद पर विष्णु की भक्ति थी छाई, पिता की क्रूरता पर भी उसने ना भुलाई, उसने ब्रह्मा जी की भक्ति को पिता की क्रूरता पे भी नहीं भुलाई, प्रहलाद पर विष्णु की भक्ति थी छाई, पिता की क्रूरता पर भी उसने न भुलाई, सच्चाई अग्नि न जला पाई, सच्चाई अग्नि न जला पाई, आओ मिलकर सब होली मनाएं, उत्सव के रंग खुशियों से लगाएं, पकवान खाएं और खिलाएं, नाचे कूदें मौज मनाएं, प्रेम की लहर हर ओर फैलाएं। वृंदावन की होली होती है खास, नई उमंगों और प्रेम भरे होते सबके जज्बात, आओ मनाए होली अपनों के संग, उल्लासित करता इस उत्सव का हर एक रंग, हर एक रंग। ये मेरी कविता भी यहाँ खत्म होती है। अगर आप कभी वृंदावन में गए होंगे, वहां देखा होगा आपने एक विधवा आश्रम है, वहां की विधवाओं को कोई भी त्योहार मनाने का हक नहीं है, उन्हें अनुमति नहीं है, उनका जीवन सिर्फ सफेद रंग की साड़ी में ही सीमित रह गया है। क्या आपको लगता नहीं ये गलत है? उत्साह और हर त्योहार सबको मनाने का हक है। गांव में भी स्त्रियों को त्योहार नहीं मनाने दिया जाता, तो एक ग्रामीण महिला जो होली का त्योहार मनाना चाहती है, उसका व्यथित मन क्या कह रहा है ये मैं बताना चाहूंगी। का संग खेलूं मैं होली, का संग खेलूं मैं होली, होली मनाने की लालसा में एक व्यथित ग्रामीण महिला की पुकार है ये। मां ने ब्याह के पराया बना दिया, मां ने ब्याह कर पराया बना दिया, ससुराल ने घूंघट में मेरा अस्तित्व दबा दिया, ससुराल ने घूंघट में मेरा अस्तित्व दबा दिया। भाई कहे अब तो तू ससुराल वालों की होली, भाई कहे अब तू ससुराल वालों की होली, कहे पति तू बन के रहे हमारे घर में भोली, तू बन के रहे हमारे घर में भोली। याद आती है उसे बचपन की सखियों की वो टोली, का संग खेलूं अब मैं होली। औरत हूं तो क्या इच्छाओं को पड़ेगा दबाना, त्योहार मनाना सबका हक है, कब समझेगा ये जमाना। क्या मेरा काम है सिर्फ रसोई बनाना, दूसरों को खुश कर अपने अरमानों को दबाना। मैं भी होली मनाऊंगी, अपने कान्हा को रंग लगाऊंगी, उसकी भक्ति में रंग जाऊंगी। नारी की पहचान बने, नारी की पहचान बने
ऐसी आशाओं की ज्योत मैं जलाऊंगी। इसी के साथ मेरी कविता यहीं समाप्त होती है। सभी को मेरी तरफ से फिर से होली की शुभकामनाएं, और सबसे मिलकर होली मनाइए, प्यार बांटिए, शत्रुता भूलिए और नारी और पुरुष को बराबर सम्मान दें। धन्यवाद। फिर अगली कविता के साथ शीघ्र उपस्थित होंगी। तब तक के लिए शुभ दिन।